Hello students, welcome to my channel. Myself Jyoti Ma'am. In this channel, I will teach the chemistry in simplest way. Today's our topic is aldol condensation and cross aldol condensation. How to find out the direct product from aldol condensation and cross aldol condensation and solving MCQ on this topic. Now let's start the session. First of all, what is meant by aldol? The compound containing aldehyde group, that is CHO, and alcoholic group, that is OH, is called as a aldol. The CHO group and OH group are present in one compound, then it is called as a aldol. So aldol condensation, aldehydes and ketones can form the aldol condensation reaction. But condition is that those aldehyde and ketone which containing active alpha hydrogen atom, those aldehydes and ketones containing active alpha hydrogen. So let them, alpha hydrogen means what? Suppose I'm two compound likhte aldehydes ke, H C double bond O H, and second compound is a CH3 C double bond O H. तो दोनों अल्डिहाइड से, लेकिन यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन. तो अल्फा हाइड्रोजन मीन्स वॉट? द कार्बन एटम विच इज एडजेसेंट टू द कार्बोनिल ग्रुप इज कॉल्ड एज अ अल्फा कार्बन, एंड हाइड्रोजन एटम इज सिचुएटेड ऑन दिस अल्फा कार्बन इज कॉल्ड एज अ अल्फा हाइड्रोजन. It is called as alpha hydrogen. It is alpha carbon, and this hydrogen is called as alpha hydrogen. So, jinske paas alpha hydrogen atom present hai, this reaction can form the aldol condensation reaction. Abhi formaldehyde. Alpha hydrogen atom absent hai, to formaldehyde cannot undergo aldol condensation reaction. देखो कार्बन एटम्स के एडजेसेंट पोजिशन पे दोनों हाइड्रोजन है, नॉट कार्बन एटम, हेंस एब्सेंस ऑफ अल्फा हाइड्रोजन. तो इसकी मैकेनिज्म देखते, मैकेनिज्म के लिए हम एग्जांपल लेते. तो फर्स्ट हम अल्डिहाइड्स लेते, अल्डिहाइड का एग्जांपल, अल्डिहाइड विच कंटेनिंग एक्टिव अल्फा हाइड्रोजन एटम्स. तो हम एक्टिव अल्फा हाइड्रोजन के लिए एग्जांपल लेते एसिटाल्डिहाइड. एसिटाल्डिहाइड हैविंग फॉर्मूला CH3 C double bond O H which contain active alpha hydrogen. So aldehydes and ketones containing active alpha hydrogen is warm with dilute alkali. Dilute alkali, it is a 10% dilute NaOH or Na2CO3 sodium carbonate or dilute acid. Then two molecules of aldehydes or ketones undergoes self condensation and formation of first product is a beta hydroxy aldehyde, and this beta hydroxy aldehyde is called as a aldol, and then aldol can be condensed. Isko heating karne ke baad kya form hoga? It can form a alpha beta unsaturated compound. तो फर्स्ट हम मैकेनिज्म देखते हैं, उसके बाद डायरेक्टली प्रोडक्ट कैसे फॉर्म होगा वो देखते हैं. तो हम एग्जांपल सॉल्व करते हैं. टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एसिटाल्डिहाइड CH3 C डबल बॉन्ड O H विच हैविंग एक्टिव अल्फा हाइड्रोजन. अगेन CH2, ये मॉलिक्यूल को मैं इसे लिखती हूं, हाइड्रोजन का एटम करेंगे. तो मैकेनिज्म क्या है? इन दिस रिएक्शन टू मॉलिक्यूल्स ऑफ अल्डिहाइड्स और कीटोन रिएक्ट ईच अदर इन सच अ वे दैट अल्फा कार्बन एटम ऑफ वन मॉलिक्यूल गेट्स एडेड टू द कार्बोनिल कार्बन ऑफ अनदर मॉलिक्यूल, एंड विथ माइग्रेशन ऑफ अल्फा हाइड्रोजन एटम ऑफ वन मॉलिक्यूल टू द कार्बोनिल ऑक्सीजन एटम ऑफ another molecule. When this carbon can be attack on this carbonyl carbon, then this bond can form negative charge, and this negative charge can accept a proton in presence of dilute NaOH, dilute alkali. Then the compound is, dekho compound kya form hoga, CH3 C then OH, yahan pe H, ye C H, ye H yahan pe likhti hu, C double bond O
एच. दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एज अल्डोल और बीटा हाइड्रोक्सी अल्डिहाइड. नेक्स्ट स्टेप में अल्डोल ऑन हीटिंग इट लॉसेस वाटर मॉलिक्यूल्स. देखो वाटर मॉलिक्यूल्स अगेन अल्फा कार्बन पे से ही हाइड्रोजन को रिमूव करना है. देन ये यहाँ पे डबल बॉन्ड एंड ओ एच रिमूव. तो एच एंड ओ एच क्या फॉर्म करेंगे यहाँ पे माइनस एच टू. तो कंपाउंड क्या बनेगा देखो सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच सी डबल बॉन्ड ओ एच. दैट इज सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच सी डबल बॉन्ड ओ एच. एंड दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एज अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड. अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड इज अल्फा एंड बीटा एंड दिस अल्फा एंड बीटा कंटेन कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड. हेंस दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एज अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड. सपोज हमें अगर डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखना है तो डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखने के लिए रिएक्शन किस पे हो रही है अल्फा कार्बन एंड कार्बोनिल कार्बन सी डबल बॉन्ड ओ पे रिएक्शन हो रही है. तो देखो सी डबल बॉन्ड ओ है तो उसी पोजिशन पे क्या अटैच हुआ है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड. सपोज एक एग्जाम्पल लेते हैं ब्यूटेनल सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ एच. ये कंपाउंड है ब्यूटेनल. तो इसका हमें डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखना है. तो डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखने के लिए टू मॉलिक्यूल्स लेंगे सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ एच. इसका हमें डायरेक्ट अल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट लिखना है. तो ये रिएक्शन ऑकर्स एट द अल्फा कार्बन एटम एंड कार्बोनिल कार्बन. तो इसे हम बॉन्डेड करेंगे. देखो सी एच थ्री देन सी एच टू देन सी एच टू देन सी डबल बॉन्ड और ये यहाँ पे एच. दैट इज ये वन मॉलिक्यूल. अगर हम यहाँ पे ऑक्सीजन लिखेंगे तो ये हमारा ब्यूटेनल हो जाएगा. सेकेंड ये डायरेक्टली किसको जॉइंट हो रहा है ये कार्बन को और यहाँ से टू हाइड्रोजन एटम. देखो वन हाइड्रोजन एटम कैन बी अटैक ऑन ऑक्सीजन एटम एंड सेकेंड हाइड्रोजन एटम इज रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल. तो यहाँ से क्या हो रहा है डायरेक्टली टू हाइड्रोजन एटम लेस हो रहे. तो ये डायरेक्टली क्या बनेगा यहाँ पे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और ये जो है ये ब्रांचिंग में चला जाएगा. दैट इज सी एच टू सी एच थ्री देन सी डबल बॉन्ड ओ एच. ये हमारा डायरेक्ट अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड प्रोडक्ट फॉर्मेशन हो गया. देखो टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स कितने हैं एट कार्बन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट. टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स एट कंप्लीटेड. देखो हम यहां से अगर देखेंगे तो ये एक ब्यूटेनल और अगर हम यहां से देखेंगे और यहाँ पे क्या अटैच करेंगे ऑक्सीजन एट. वन मोर एग्जाम्पल लेते हैं. सपोज पेंटेनल है और सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ एच. दिस टाइप ऑफ अल्डिहाइड्स प्लस सेम अटैच करना है हमें सी एच थ्री सी एच सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ एच. ये कंपाउंड का हमें डायरेक्ट अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट लिखना है. तो वो कैसे लिखेंगे देखो यहाँ पे क्या है अल्फा हाइड्रोजन एटम एंड कार्बोनिल कार्बन. इसमें डायरेक्टली हम बॉन्ड फॉर्मेशन करेंगे. तो बॉन्ड फॉर्मेशन करने के लिए सी एच थ्री देन सी एच देन ये सी एच थ्री सी एच टू फर्स्ट मॉलिक्यूल एज इट इज एच डबल बॉन्ड सिर्फ ओ को रिमूव करना है. एंड दिस कार्बन एटम आर डायरेक्टली बॉन्डेड विद अल्फा एंड दिस टू हाइड्रोजन एटम कैन बी रिप्लेस. फर्स्ट हाइड्रोजन एटम इज अटैक ऑन ऑक्सीजन एंड सेकेंड हाइड्रोजन एटम एंड ऑन रिमूवल ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स. तो यहां से टू हाइड्रोजन एटम रिप्लेस करेंगे. देन दिस कार्बन कैन बी बॉन्डेड विथ सी एच सी एच. ये ब्रांचिंग में लिखेंगे हम यहाँ पे सी एच एंड दिस सी एच इज बॉन्डेड विथ सी एच थ्री एंड देन सी एच थ्री अगेन सी डबल बॉन्ड ओ एच. ये हमारा गया डायरेक्ट अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट. देखो टोटल नंबर ऑफ कार्बन्स सेम है वन टू थ्री फोर फाइव फाइव टू जर टेन. तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन. टोटल नंबर ऑफ कार्बन एटम्स इज 10. तो हम डायरेक्टली अल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट लिख सकते. तो सिर्फ प्रोडक्ट लिखने के लिए क्या करना है कार्बोनिल कार्बन का डबल बॉन्ड ऑक्सीजन रिमूव करेंगे एंड अल्फा कार्बन पे से दो हाइड्रोजन एटम रिप्लेस करके
वो डायरेक्टली अटैच करेंगे, और अल्फा कार्बन को जो भी अल्किल ग्रुप अटैच है इस अल्किल ग्रुप को हम डायरेक्टली ब्रांचिंग में अटैच करेंगे. ओके, नेक्स्ट लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं एसीटोन. एसीटोन सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ एसीटोन. सेकेंड सी एच टू, इसको ऐसे लिखते हो हाइड्रोजन एटम्स, सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री. दिस एसीटोन इज वॉर्म विथ बैरिटा वॉटर, बी ए ओ एच ट्वाइस इज कॉल्ड एज अ बैरिटा वॉटर. इट गिव्स फर्स्ट बीटा हाइड्रोक्सी केटॉन, जैसे अल्डिहाइड फॉर्मेशन करता है अल्डोल एंड कीटोन फॉर्मेशन करता है केटॉन. मैकेनिज्म सेम, हाइड्रोजन एटम अटैक ऑन ऑक्सीजन एंड कार्बोनिल अल्फा कार्बन इज अटैक ऑन कार्बोनिल कार्बन. तो हमारा प्रोडक्ट क्या फॉर्मेशन होगा, सी एच थ्री देन सी ओ एच एंड दिस सी एच थ्री इज ऑन ब्रांचिंग एंड दिस कार्बन एटम इज बॉन्डेड विथ सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री. दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एज अ केटॉन, दैट इज बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन, और इट इज कॉल्ड एज अ केटॉन. अगेन दिस केटॉन कैन लॉसेस वॉटर मॉलिक्यूल. तो हम क्या करेंगे, यहां से एक हाइड्रोजन एटम अल्फा हाइड्रोजन एटम यहाँ पे डबल बॉन्ड फॉर्म करेगा एंड ओ एच कैन बी रिमूव. देन प्रोडक्ट क्या फॉर्मेशन होगा, देखो सी एच थ्री देन सी सी एच थ्री ऑन ब्रांचिंग, यहाँ पे क्या आएगा डबल बॉन्ड सी एच सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री, दैट इज अल्फा एंड बीटा पोजिशन पे क्या है कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, हेंस इट इज कॉल्ड एज अ अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड. इट इज अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कंपाउंड. अगर हमें डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखना है तो डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखने के लिए जैसे हमने अल्डिहाइड्स में किया वो टोन्स में करेंगे. तो अल्फा पोजीशन पे से कितने हाइड्रोजन रिमूव है, टू हाइड्रोजन रिमूव. फर्स्ट हाइड्रोजन एटम ऑन अटैक ऑफ ऑक्सीजन एंड सेकंड हाइड्रोजन एटम रिमूवल बाय द वॉटर मॉलिक्यूल्स. तो सपोज हमें डायरेक्ट अल्डोल कंडेंसेशन का कीटोन्स का प्रोडक्ट लिखना है तो हम कैसे लिखेंगे. सपोज एक एग्जाम्पल लेते हैं, हम पेंटेनोन लेते सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच टू सी एच थ्री, दैट इज थ्री पेंटेनोन. टू मॉलिक्यूल्स ऑफ सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच टू, यहाँ पे टू मॉलिक्यूल्स लेंगे हम थ्री पेंटेनोन, दैट इज वन टू थ्री फोर फाइव पेंटेन थ्री वन और थ्री पेंटेनोन. तो हमें डायरेक्ट कंडेंसेशन का प्रोडक्ट लिखना है. तो डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखने के लिए हम क्या करेंगे, पहले सी एच थ्री देन सी एच टू, ये सी डबल बॉन्ड और ये कंपाउंड को हम क्या करेंगे ब्रांचिंग में लिखेंगे, दैट इज सी एच टू सी एच थ्री, ये हमारा मॉलिक्यूल है. अभी सेकेंड ये कार्बन डायरेक्टली किस पे अटैक करेगा, अल्फा कार्बन पे. तो अल्फा कार्बन पे से कितने हाइड्रोजन रिमूव करने, टोटल टू हाइड्रोजन एटम्स रिमूव करने. तो यहाँ पे क्या आएगा सी एंड दिस सी एच थ्री इज ऑन ब्रांचिंग एंड सी एच को क्या अटैच है डायरेक्टली सी डबल बॉन्ड ओ सी एच टू एंड सी एच थ्री. नेक्स्ट कंपाउंड एज इट इज, देखो हम यहां से अगर लिखेंगे तो ये सेम कंपाउंड सी एच टी सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे क्या अटैच करेंगे टू हाइड्रोजन सी एच टू एंड सी एच थ्री. अगर हम यहां से देखेंगे तो सी एच टी सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच टू एंड सी एच थ्री. तो हम अटैक किस पे कर रहे हैं, कार्बोनिल कार्बन एंड अल्फा कार्बन एटम्स. नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं क्रॉस्ड अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन. क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ मिक्सड अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन. तो क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन मीन्स वॉट, कंडेंसेशन बिटवीन टू डिफरेंट अल्डिहाइड्स और कीटोन्स और बिटवीन वन अल्डिहाइड एंड वन कीटोन कंटेनिंग एक्टिव अल्फा हाइड्रोजन एटम इज कॉल्ड एज अ क्रॉस्ड अल्डोल कंडेंसेशन. दिस मिक्सचर कैन बी फॉर्म विथ डायल्यूट अल्कली, इट कैन फॉर्म अ फोर पॉसिबल प्रोडक्ट्स. तो इसमें से क्या फॉर्म होंगे, फोर प्रोडक्ट्स फॉर्मेशन होंगे. आउट ऑफ दिस फोर प्रोडक्ट्स टू प्रोडक्ट्स आर सेल्फ कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स एंड टू प्रोडक्ट्स आर क्रॉस कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स. तो हम
एसिटल्डिहाइड लेते हैं एंड एसिटोन लेते हैं, तो इसके हमें डायरेक्टली फोर प्रोडक्ट्स फॉर्मेशन करने, या पे इसके टू मॉलिक्यूल्स देंगे। अगर सेल्फ कंडेंसेशन करना है तो एक मॉलिक्यूल जो है उसके टू मॉलिक्यूल्स, मतलब एसिटल्डिहाइड CH3 सी डबल बॉन्ड OH, ये एक मॉलिक्यूल, प्लस CH3 सी डबल बॉन्ड OH, ये सेकेंड मॉलिक्यूल। तो इसका प्रोडक्ट, फर्स्ट प्रोडक्ट क्या फॉर्मेशन होगा, देखो मैंने अभी ट्रिक बताई कि क्या करना है। पहला जो कंपाउंड है वो एज इट इज लिखेंगे, CH डबल बॉन्ड, ठीक है, डबल बॉन्ड O को सी रिमूव करेंगे और ये डायरेक्टली अल्फा कार्बन उस पर अटैच करेंगे, ठीक है। और अल्फा कार्बन पे से कितने हाइड्रोजन रिमूव करने, टू हाइड्रोजन रिप्लेस करने, तो यहाँ पे क्या आएगा, सिर्फ वन हाइड्रोजन सी डबल बॉन्ड ओ एच, ये हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट बन गया। अभी सेकंड क्या लेंगे, एसिटोन, सेकंड मॉलिक्यूल इज द एसिटोन, CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CH3 प्लस CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CH3, ये सेकंड मॉलिक्यूल। तो हम इसमें भी क्या करेंगे, डायरेक्ट कंडेंसेशन का प्रोडक्ट लिखेंगे, तो वो क्या आएगा, CH3 देन सी डबल बॉन्ड एंड यहाँ पे क्या आएगा, ये CH3 एट द ब्रांचिंग पे लिखेंगे, और दिस कार्बोनिल इज डायरेक्टली बॉन्डेड टू दिस अल्फा कार्बन एटम, और अल्फा कार्बन पे से कितने हाइड्रोजन रिप्लेस करने, टू हाइड्रोजन रिप्लेस करने, तो यहाँ पे क्या आएगा, ओनली CH सी डबल बॉन्ड ओ CH3, ये सेकेंड प्रोडक्ट बन गया। ये जो टू प्रोडक्ट्स है, दिस टू प्रोडक्ट्स आर सेल्फ क्रॉस्ड कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स। अभी थर्ड प्रोडक्ट्स क्या आएगा, क्रॉस कंडेंसेशन प्रोडक्ट आएगा। तो क्रॉस कंडेंसेशन के लिए क्या करेंगे हम, फर्स्ट ऑफ ऑल दिस एसिटोन इज अटैक ऑन एसिटल्डिहाइड, ये एसिटोन का अटैक हम एसिटल्डिहाइड पे करेंगे। तो देखो CH3 सी डबल बॉन्ड और ये H, ये एज इट इज रहेगा, इसका अटैक करना है, ये अल्फा हाइड्रोजन एटम यहां पे अटैक करेगा, तो अल्फा हाइड्रोजन पे से क्या करने, टू हाइड्रोजन एटम्स रिप्लेस करने, तो क्या करेंगे हम CH, टू हाइड्रोजन एटम रिप्लेस सी डबल बॉन्ड ओ CH2, ये हमारा बन गया थर्ड प्रोडक्ट। अभी नेक्स्ट फोर प्रोडक्ट में क्या करेंगे, फर्स्ट टाइम क्या किया, एसिटोन का अटैक एसिटल्डिहाइड पे किया, अभी एसिटल्डिहाइड का अटैक किस पे करेंगे हम, एसिटोन पे करेंगे, अल्फा कार्बन इज अटैक ऑन दिस एसिटोन, तो एसिटोन को कैसे लिखेंगे, देखो पहले एसिटोन लिख लेते CH3 सी डबल बॉन्ड एंड देन CH3, या फिर ओ लिखेंगे तो ये एसिटोन। अभी किसका अटैक करना है, ये अल्फा कार्बन का अटैक करना है, यहां से टू हाइड्रोजन रिप्लेस करेंगे CH सी डबल बॉन्ड ओ एच, दिस इज द फोर्थ प्रोडक्ट, एंड दिस टू प्रोडक्ट आर क्रॉस्ड अल्डोल कंडेंसेशन, दिस टू प्रोडक्ट आर सेल्फ कंडेंसेशन एंड दिस टू प्रोडक्ट आर क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन। देखो सेल्फ अल्डोल कंडेंसेशन में क्या है, टोटल नंबर ऑफ फोर कार्बन एटम्स, 1 2 3 4 1 2 3 4, यहां पे टोटल नंबर ऑफ कार्बन एटम्स 6, तो 1 2 3 4 5 6, एंड क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन में क्या है कि ये टू कार्बन एटम्स एंड थ्री कार्बन एटम्स, टोटल 5, दैट इज 1 2 3 4। वन मोर एग्जांपल सॉल्व करते हैं हम क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन का, तो एक मॉलिक्यूल लेते हैं हम ब्यूटेनल CH3 CH2 CH2 C डबल बॉन्ड O H, एंड सेकेंड मॉलिक्यूल लेते हैं हम ब्यूटेनोन CH3 CH2 C डबल बॉन्ड O CH3। तो हम सेल्फ कंडेंसेशन के प्रोडक्ट्स लिखेंगे पहले, तो सेल्फ कंडेंसेशन के प्रोडक्ट्स के लिए क्या करेंगे हम, सेम टू मॉलिक्यूल्स लेंगे, तो टू मॉलिक्यूल्स के लिए क्या आएगा यहाँ पे, अगेन CH3 CH2 CH2 C डबल बॉन्ड O H। तो इसका फर्स्ट प्रोडक्ट क्या आएगा, देखो ये कार्बोनिल कार्बन, तो फर्स्ट मॉलिक्यूल हमें एज इट इज लिखना है CH3 CH2 CH2 CH एंड डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड को क्या अटैच करना है, दिस अल्फा कार्बन अटैच करना है, अल्फा कार्बन अटैच करने के लिए क्या करेंगे हम, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन एटम्स, तो हाइड्रोजन एटम हम रिमूव करेंगे, टू हाइड्रोजन एटम रिमूव करने के बाद कार्बन एंड दिस CH2 CH3 इज ऑन ब्रांचिंग CH2 CH3, देन ये कार्बन को कौन अटैच है, सी डबल बॉन्ड ओ एच, ये हमारा सेल्फ कंडेंसेशन का प्रोडक्ट आ गया। अगेन
टू ब्यूटेनॉन. टू ब्यूटेनॉन का सेल्फ कंडेंसेशन प्रोडक्ट क्या आएगा, सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री. तो इसके लिए अगेन फर्स्ट मॉलिक्यूल एज इट इज लिखेंगे, सी एच थ्री सी एच टू सी एंड दिस सी एच थ्री इज ऑन ब्रांचिंग एंड डबल बॉन्ड. तो यहां से ओ रिमूव करेंगे और डायरेक्टली अल्फा हाइड्रोजन अटैच करेंगे. तो अल्फा हाइड्रोजन अटैच करने के लिए क्या करेंगे हम, ये टू हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस करेंगे, दैट इज सी. अगेन ये सी को क्या अटैच है, सी एच थ्री, ये सी को सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री. दिस टू आर द सेल्फ अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स. ओके, हमें क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट लिखना है. तो क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स के लिए क्या करेंगे हम, दिस टू ब्यूटेनॉन अल्फा हाइड्रोजन एटम हम यहां से अटैच कर सकते हैं और ये पोजीशन पे से, कौन से भी पोजीशन पे से हम अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव कर सकते. तो ये सपोज मैं ये अल्फा हाइड्रोजन का अटैक करती हूँ कार्बोनिल कार्बन पे, तो कंपाउंड कैसे आएगा देखो, सी एच थ्री सी एच टू देन सी एच टू सी एच एंड डबल बॉन्ड. ओके, नेक्स्ट दिस कार्बन एटम इज डायरेक्टली बॉन्डेड टू दिस अल्फा कार्बन, सी टू हाइड्रोजन एटम रिप्लेस्ड दिस कार्बन मिथिल ग्रुप ऑन ब्रांचिंग सी एच टू एंड देन नेक्स्ट एज इट इज सी डबल बॉन्ड ओ सी एच टू. ये थर्ड क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स. ब्यूटेनॉन का अटैक किया ब्यूटेनल पे, ठीक है. अभी क्या करेंगे, ब्यूटेनल का अटैक करेंगे हम टू ब्यूटेनॉन पे. दिस अल्फा हाइड्रोजन एटम अटैक ऑन कार्बोनिल कार्बन, तो हमें पहले टू ब्यूटेनॉन लिखना पड़ेगा. देखो फोर्थ प्रोडक्ट क्या आएगा, फोर्थ प्रोडक्ट के लिए सी एच थ्री सी एच टू ये कंपाउंड एज इट इज सी एच टू सी डबल बॉन्ड एंड सी एच थ्री. देखो टू ब्यूटेनॉन. अभी ये अल्फा कार्बन का अटैक किस पे करेंगे हम, कार्बोनिल कार्बन पे. तो इसके लिए क्या करेंगे हम, टू हाइड्रोजन एटम को रिमूव करेंगे, दैट इज सी एंड दिस इथिल ग्रुप इज ऑन ब्रांचिंग सी एच टू सी एच थ्री. ये ब्रांचिंग एंड नेक्स्ट आ गया सी डबल बॉन्ड ओ एच. देखो सी एच डी सी एच टू सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच डी इज द ब्यूटेनल एंड सी एच डी सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच डी इज द टू ब्यूटेनॉन. यहाँ पे ये दोनों क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स एंड दिस टू आर द सेल्फ अल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट्स. इन नेक्स्ट वीडियो वी कैन सॉल्व द एमसीक्यू ऑन अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन. आई होप यू लाइक दिस वीडियो, देन प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक यू.